तो ये है अपोलो के टायर। यो व्हाट्सअप एंड वेलकम बैक। तो आज हम लोग का टायर चेंज करने जाएगा हम। क्या हो गया? हाय। तो मेरा जो बाइक था उसका टायर ऐसा हो गया, पूरा थ्रेड निकल गया इसका। और ये सिर्फ 16,000 किलोमीटर में हो गया। किलोमीटर अभी 16,183। तो ये कितना जल्दी सिर्फ मेरा बाइक का हुआ ना, किसी का भी हुआ पता नहीं, लेकिन 16,000 में ही मेरा पूरा टायर घिस गया। अभी नया लगाने जाएगा। दिस इज़ अ टायर शॉप। तो ये है अपोलो के टायर 140 सेक्शन, इसको लगाएगा अभी। ये रहा पुराना टायर। लोकल शॉप जाने का ड्रॉबैक्स ये देखिए, थोड़ा सा डेंट। एंड दिस इज माय न्यू टायर। तो वन डाउन, पीछे का हो गया, अभी आगे का लेके आ रहे हैं। एंड आई डोंट थिंक दे आर एक्सपीरियंस, क्योंकि जो पीछे का टायर है वो लगाने में ही वो लोग को आधा घंटा से ज़्यादा टाइम लग गया। तो आगे का टायर भी ये 3 है, उसमें से एक लगाएगा। आई थिंक दिस वन विल बी मच बेटर। और दिस वन। एंड आफ्टर 2 whole hours फाइनली मेरा बाइक का दोनों टायर फिट हो गए। So now we are done. हाँ होगा। ओके, तो जा रहे हैं वापस अभी। एंड देखते हैं, टायर तो अच्छा वाला डल गया। अभी और कितना साल तक चलेगा, लेट्स सी। अभी तो नहीं कर रहे